class, welcome back to my channel Heaven's Tutorial. So today we are going to study the third part of the third chapter, Laws of Motion. And in this exercise, in this part, we are going to study few terms, the things related to Newton's second law of motion. And so let's start without wasting any time. So first term is linear momentum. So what is linear momentum? So now see here, we have taken two examples, bullet and a baseball. Their mass is nearly the same, but there is difference in the velocity of both the objects. The bullet has a mass 0.008 kg and velocity is 440 ms-1, and baseball, the mass is 0.2 kg and velocity is 40 ms-1. So dono ka mass nearly same hai, but unki velocity mein difference hai. So bullet ko rokne mein zyada force lagega ki baseball ko rokne mein zyada force lagega. Ab jiska velocity zyada usi ka force lagane mein rokne mein zyada force lagega. So the force needed to stop a moving body in a given time depends on both the mass and the velocity, which is called your linear momentum. Linear momentum ka definition hai that it is a product of its mass and velocity of a body. This is the formula to calculate linear momentum. Now see here, the SI unit of momentum is kgms-1. And the CGS unit is gram centimeter s minus 1. SI unit mein kg kahan se aaya? The kg is the unit of mass and ms minus 1 is the unit of velocity. Ek particular koi velocity unit nahi hoti hai momentum ki. That's why kg ms minus 1. Next is your change in momentum. Delta P is equal to delta mv. This symbol is called delta, that denotes a small change in that quantity. So iska matlab ye hai ki agar mass mein koi change aaya ya velocity mein change aaya to linear momentum bhi change hoga. Logical si baat hai. Aur isi ko lete hue rate of change of momentum. Now for example ye pen hai, maine isko thoda force diya aur ye iska velocity mein change aaya, move hua. वेलोसिटी में चेंजेस आए हैं और चेंज इन वेलोसिटी का मतलब है मोमेंटम में चेंज आना, जो भी पढ़ा है डेल्टा पी इज इक्वल टू डेल्टा एम वी. सो इनिशियल मोमेंटम वो क्या है, एम यू, यू इज़ फॉर इनिशियल वेलोसिटी. फाइनल मोमेंटम एम वी, दोनों भी चेंजेस इन टी सेकेंड दैट विल माइनस कर देंगे दोनों. एम कॉमन आ जाएगा, वी माइनस यू अपॉन टी. और ये जो फॉर्म, ये जो है, दिस इज अ फॉर्मूला ऑफ एक्सेलरेशन. दैट्स वाई द रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम इज मास इनटू एक्सेलरेशन. इसी को लेते हुए न्यूटन सेकेंड लॉ ऑफ मोशन बना. न्यूटन सेकेंड लॉ ऑफ मोशन ये कहता है कि सी है, अब यहाँ पे दो ऑब्जेक्ट्स लिए गए हैं, जिसका ज़्यादा मास, जिसका मास ज़्यादा होगा उस पर फोर्स ज़्यादा लगेगा, स्पीड इंक्रीज होगी, ज़्यादा एक्सेलरेशन लगेगा. तो कहना ये है कि एफ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एम. जितना ज़्यादा मास होगा उतना ज़्यादा फोर्स लगेगा. एंड ए, जितना ज़्यादा फोर्स लगाएंगे उतना ज़्यादा एक्सेलरेशन लगाएंगे. सो डायरेक्टली बता दे रही हूँ, एफ इज इक्वल टू एम ए. ये इक्वेशन बनती है सेकेंड लॉ ऑफ मोशन में. सो यही है जो मैंने शॉर्ट में बता दिया, पूरे पेज में यही सब लिखा है. बस बात ये समझनी है कि जो फोर्स है हियर, सी हियर, एक्सेलरेशन प्रोड्यूस इन द बॉडी ऑफ गिवन मास इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फोर्स. जितना ज़्यादा फोर्स लगाएंगे उतना ज़्यादा एक्सेलरेशन लगेगा, और जितना ज़्यादा फोर्स लगेगा, सॉरी, जितना ज़्यादा मास रहेगा उतना ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा.
नाउ सीरियस यूनिट एसआई यूनिट ऑफ फोर्स, फोर्स का एसआई यूनिट होता है न्यूटन. एंड यू शुड नो दिस, वन न्यूटन इज इक्वल टू वन के जी इंटू वन एम एस माइनस टू. और सीजीएस सिस्टम में यूनिट है डाइन, एंड वन डाइन इज इक्वल टू वन ग्राम इंटू वन सेंटीमीटर एस माइनस टू. दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. दिस इज एन अनदर एग्जाम्पल. हियर वी हैव ऑब्जेक्ट ए एंड ऑब्जेक्ट बी. Object A has a mass of 40 kg and object B has a mass of 400 kg. तो दोनों में से किसको push करने में ज़्यादा force लगेगा? Mass object B को लगेगा, B पर लगेगा, because इसका mass ज़्यादा है, that is your 400 kg. उसी तरीके से 40 kg को move करने के लिए पहले मूव करेंगे तो इसकी जो वेलोसिटी होगी वो कम होगी. फॉर एग्जांपल 10 है वेलोसिटी इसकी. मास का करेंगे तो इसकी वेलोसिटी चेंज हो जाएगी. अगर इतना 400 केजी है तो इसकी वेलोसिटी मान लिए 15 हो जाएगी. दैट्स व्हाई फोर्स इज इक्वल टू एम ए. और वैसे भी वेलोसिटी में अगर चेंज आता है तो उसको एक्सेलरेशन में कहते हैं. ओके, सो this is your second law of motion. और एक पीछे बात समझ लीजिए second law of motion में, जितना ज़्यादा force होगा उतना ज़्यादा acceleration होगा, जितना ज़्यादा mass होगा उतना force हम लोग को चाहिए होगा for the same acceleration. okay, so Newton's second law में बस यही है कि जो force है that is directly proportional to ma. sorry for the handwriting. कोई भी बॉडी जो कि मोशन में है तो वो अचानक से, लाइक अगर कार के भी बहुत ज्यादा वेलोसिटी है, लाइक 100 किलोमीटर पर आवर पे से चल रही है, तो जैसे अगर जैसे ब्रेक लगाएंगे तो वो कुछ थोड़ा डगमगाएगी. वैसे यहाँ पे है सैंड पे, इसलिए प्रेफर किया जाता है ताकि कोई इंजरी ना आए. सो यही सब था इस पार्ट में. इसके न्यूमेरिकल्स, मतलब इस थर्ड चैप्टर के सारे न्यूमेरिकल्स वी विल सॉल्व लेटर इन अनदर वीडियो. तब तक हैव पेशेंस अ लिटिल बिट एंड आई एम ट्राइंग टू upload the video every day, but ho nahi pa raha hai, but I will keep trying. Till then have some patience, and if you like this video give the video a thumbs up, subscribe the channel for more updates, and share it with your friends and help them. And you can also give me few feedbacks for this video or for other videos. Thank you for watching.